हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खैरियत से ही होंगे। आज हम बात करने वाले हैं सर्दी जुकाम खांसी श्वास या दमा के टॉपिक पे। शॉर्ट शब्द में समझ लें कि कोरोना के जो भी लक्षण है उसी पे हम आज बात करने वाले हैं। देख रहे हैं कि वैसे लगभग ठंडी भी बढ़ गई है और आने वाला मतलब कल के डेट में हमने एक पेपर पढ़ा था, उस पेपर में आया था कि कोरोना की लहर बढ़ने वाली है। तो आप लोग इसी के पर्पज से हम ये वीडियो बना रहे हैं ताकि घर रहें आप लोग और इस दवा का सेवन करें। जहाँ भी आप लोगों को मतलब ये बीमारी का लक्षण दिखाई दे, तुरंत आप लोग ये दवा लेना शुरू कर दें। जैसे मान लीजिए आपको सर्दी हो गया या जुकाम हो गया है या सांस फूल रही है या जकड़न की समस्या है, तो आप जो हम दवा बता रहे हैं इसका सेवन करें। इस दवा को सेवन करने से आपका सर्दी जुकाम खांसी बुखार जकड़न गले में खसखसाहट ये सभी समस्या दूर हो जाएगी, जो कि हमें भी यही हुई थी। हम तो बोल ही नहीं पा रहे थे, लेकिन मात्र 3 खुराक हमने इसको लिया है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और हमारी बनाई हुई काढ़ा भी थी, उसको भी हमने यूज किया है। तो हमारा मतलब 3 ही खुराक में एकदम पूरा आराम हो गया, बहुत अच्छा बोल पा रहे हैं। नहीं तो इससे पहले हम बोल भी नहीं पाते थे सही से। अब हम बात कर लेते हैं ये जो बीमारियां हमने बताया है, सर्दी जुकाम खांसी जकड़न, ये तो बीमारी हमने बता ही दिया। जुकाम का लक्षण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न हो सकता है, लेकिन आमतौर पर नाक बहना, छींकना और खांसी शामिल है। कुछ लोगों को गले में खराश, सिर दर्द या बुखार भी हो सकता है। सर्दी के आमतौर पर वायरस के संपर्क में आने के कुछ दिनों के भीतर शुरू होते हैं और 2 सप्ताह तक रहते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि नाक बहना शुरू हो गया है, छींक आना शुरू हो गया है, खांसी आने लगा तो ये हम तुरंत डॉक्टर के पास जाएं, ऐसा कुछ नहीं है। हम जो दवा बता रहे हैं इसको आप लें। ये पूरा मतलब अगर लगातार आप 3-4 दिन तक यूज किए, पूरी तरह से आपको ये आराम कर देगा। कोई दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अब बात कर लेते हैं उस दवा के विषय में। जो दवा है, दवा का पहला नाम है जोसांधा। ये जोसांधा काढ़ा जो है, जोसांधा ये पत्तीदार मिलेगा, इसको घर पे ला के काढ़ा बनाना पड़ेगा, माफ़ कीजिएगा। जोसांधा पत्तीदार मिलेगा, इसको आप घर पे ले आइएगा। लाने के बाद ये लगभग 50 ग्राम लीजिए, 50 से 100 ग्राम तक का वो जोसांधा ले लीजिए। और अगर 50 ग्राम जोसांधा है तो समझ लीजिए 1 लीटर आपको पानी लेनी है। 1 लीटर पानी लीजिएगा, उसमें खूब उबालिएगा, उसको थोड़ा सा नमक डाल के उसको खूब उबालिएगा। उबालने के बाद जब पानी आधी बच जाए तो छान के रख लें उसको। और छान के रखने के बाद सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार 40-40 ml पीना है, खाना खाने के आधे घंटे बाद। और इसी के साथ आपको एक सिरप भी लेनी है। एक इससे आपको सिरप ले लीजिएगा, कॉफ्लेक्स का हिमालय का आता है, कॉफ्लेट EX। ये आपको 15-15 ml 3 टाइम लेनी है। ध्यान रहे जब इसको आप पीजिएगा तो इसके साथ पानी मत पीजिएगा। जैसे मान लीजिए खाना खाने के बाद जो सांदा का जो काढ़ा बनाया है वो पी लीजिएगा। और उसके 20-25 मिनट काढ़ा पीने के 20-25 मिनट बाद ये जो सिरप है कॉफ्लेट EX, इसको आप 15-15 ml 3 टाइम पी लीजिएगा। इसके साथ जो मतलब ये रहेगा सिरप रहेगा, इसके साथ पानी का यूज मत कीजिएगा। इसको लगातार 1 हफ्ता लेने से आपको पूरी तरह से आराम मिल जाएगा। अगर आपको आराम नहीं मिलता है, किसी कारणवश दवा आपको काम नहीं करती है, आपके मोबाइल स्क्रीन पे हमारा मोबाइल नंबर चल रहा है, फ़ोन उठाएं और कॉल करें। जानकारी पूरी बीमारी का डिटेल्स हमें बताएं, हम आपके घर तक दवा पहुंचाने की जिम्मेदारी लेते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम।